السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل معزز سامعین میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 282 کا شروع کا ایک حصہ تلاوت کیا ہے. اس آیت کی خاص بات یہ ہے یا اس آیت کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت ہے. قرآن مجید میں اس سے زیادہ لمبی اور طویل آیت آپ کو اور کوئی نہیں ملے گی. قرآن مجید کی سب سے لمبی اور طویل آیت کا موضوع اور ٹاپک کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی سب سے لمبی اور سب سے طویل آیت میں کیا بیان کرنا چاہتا ہے, کیا میسج دینا چاہتا ہے, کیا پیغام ہے اس آیت کا؟ قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت کا موضوع اور ٹاپک ہمارے آپسی معاملات ہیں, ہمارا لین دین ہے. قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت, اس کا موضوع اور ٹاپک ہمارے معاملات, ہمارا لین دین ہے. اللہ رب العالمین سب سے لمبی آیت کے اندر ہمارے معاملات اور لین دین کو بیان کر رہا ہے. کیوں, کیا وجہ ہے؟ یہ بتانے کے لیے جو بھی معاملات, جو بھی لین دین ہم آپس میں اس دنیا میں کرتے ہیں ان کی بڑی اہمیت ہے. ایسے ہی نہیں ہے, ہمارے معاملات, ہمارا لین دین, ان میں سچائی ہونی چاہیے, ان میں امانت داری ہونی چاہیے, ان میں وفا ہونا چاہیے, ان میں جھوٹ, دھوکا, مکاری اور فالتو کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. یہ بات بتانا چاہتا ہے کہ ہمارے اسلام میں معاملات کی اور لین دین کی بڑی اہمیت ہے. اسی طرح سے دوسری چیز, حقیقت میں کسی کے ایمان کو جانچنا ہو, کسی کی دینداری کا پتہ لگانا ہو, ہم اور آپ معیار بناتے ہیں, کوئی مسجد میں نماز پڑھنے آ رہا ہے, کوئی نیک اعمال کر رہا ہے, حج اور عمرہ کر رہا ہے یا دوسروں کی مدد کر رہا ہے, صدقہ و خیرات کر رہا ہے, تو ہمارے نزدیک بڑا دیندار ہے, بڑا اچھا انسان ہے. غلط ہے میرے بھائیو, غلط ہے. صرف عبادتوں کو دیکھ کر کسی کی دینداری کا پتہ لگایا جائے, کسی کے مسلمان ہونے کا حکم لگایا جائے کہ فلاں پکا مسلمان ہے, فلاں پکا مومن ہے, صحیح بات نہیں ہے. مارکیٹ میں, بازار میں مسلمان کے معاملات, اس کا لین دین بتائے گا کہ وہ دینداری میں کہاں کھڑا ہے, وہ دین کے معاملے میں, ایمان کے معاملے میں, اسلام کے معاملے میں کتنا پانی میں ہے. یہ مارکیٹ میں, بازار میں لوگ اس کی گواہی دیں گے کہ ہاں یہ مسلمان, اس کے معاملات, اس کا لین دین اچھا ہے, یہ کامل مومن ہے, یہ مسلمان ہے. عبادتوں کے ساتھ ساتھ معاملات کے اندر اس کی صفائی پائی جاتی ہے. میرے بھائیو جو بھی معاملات, جو بھی لین دین ہم اس دنیا میں کرتے ہیں اس کی بہت ساری شکلیں ہیں, بہت ساری قسمیں ہیں. معاملات کی ایک اہم قسم, معاملات اور لین دین کی ایک اہم شکل جو اس آیت کا اہم ٹاپک ہے, جو اس آیت کا اہم موضوع ہے, اور اسی بنا پر اس آیت کو آیت الدین کہا جاتا ہے, آیت المدائنہ کہا جاتا ہے. معاملات اور لین دین کی ایک اہم قسم قرض, ادھار ہے, ادھار, جس سے اس آیت کی شروعات ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس آیت کی شروعات قرض اور ادھار سے کر رہا ہے. سب سے پہلی چیز, ہمارا اسلام قرض اور ادھار کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ کیا قرض لینے دینے میں کوئی برائی ہے؟ کیا قرض لینا کوئی بری بات ہے؟ ہمارا اسلام یہ کہتا ہے کہ اللہ نے اس دنیا کا نظام ایسا بنایا ہے کہ ہر انسان یہاں دوسرے انسان کا محتاج ہے, ہر شخص دوسرے شخص کا ضرورت مند ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں, مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں,
मैं अपने सारे काम खुद ही कर सकता हूँ, अगर कोई ऐसा बोलता है तो बहुत बड़ा झूठा है। अल्लाह ने निज़ाम ऐसा बनाया है, हर इंसान दूसरे इंसान का मोहताज है, उसका ज़रूरतमंद है। इस कायनात में बेनियाज ज़ात कोई है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है, अल्लाहुस्समद। अल्लाह को किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह बेनियाज है, उसे किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इंसान जो इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारता है, करोड़पति हो, बिजनेसमैन हो, वो भी कर्ज लेते हैं। बड़ी से बड़ी कंपनियाँ, बड़े से बड़ा कारोबार करने वाले हमेशा कर्ज में रहते हैं, अगरचे उनके पास टर्न ओवर रहता है, लेकिन वो भी एक दूसरे के मोहताज होते हैं अपना कारोबार आगे बढ़ाने के लिए। हमारा इस्लाम कहता है कि चूंकि दुनिया का निज़ाम ऐसा है कि हर इंसान एक दूसरे इंसान का ज़रूरतमंद है, मोहताज है, यहाँ कर्ज और उधार की ज़रूरत किसी को भी कभी भी पड़ सकती है। कर्ज़ लेने में कोई बुराई नहीं, और बुरा हो भी क्यों, जब मेरे और आपके इमाम और सारी दुनिया, सारी उम्मत के नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्ज़ लिया है, आपने उधार लिया है, कर्ज़ लेने में कोई बुराई नहीं है। बुखारी की रिवायत, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा इरशाद फरमाती है, तूफ़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व दिरहु मरहूनतुन इंद यहूदीयिन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, इस हालत में आप इस दुनिया से गए कि आपने एक यहूदी से 75 किलो जो उधार लिया था और गिरवी अपनी ज़िरा रखी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद उस यहूदी को पैसा देकर आपकी ज़रा छुड़वाई गई। एक और रिवायत, अब्दुल्ला बिन अबी रबिया अल मखज़ूमी इरशाद फरमाते हैं, इस्तक़रर मिन्नी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40,000 फजाअहु मालुन फदफअहु इलैया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे 40,000 दिरहम का कर्ज़ लिया, जब आपके पास माल आया तो आपने लौटा दिया। कर्ज़ लेना देना ये बुरी बात नहीं है, बुरा क्या है, बुरा क्या है, बुरा ये है कि मैं कर्ज़ को अपनी आदत बना लूँ, अपना शौक बना लूँ, अपनी ख्वाहिशें, अपनी तमन्नाएं पूरा करने का ज़रिया बना लूँ और ज़रूरत से ज़्यादा कर्ज़ लूँ, शौक के मारे कर्ज़ लेता फिरूँ। कभी उससे कर्ज़ लिया, कभी उससे कर्ज़ लिया, कभी ससुर से लिया, कभी साले से लिया, अलगर्ज़ कर्ज़ को अपनी आदत बना लूँ और चुकाने की नीयत ना हो, चुकाने की नीयत ना हो, ये बुरी बात है। वरना अगर कोई मजबूर है, मजबूरी है, उज़्र है, ज़रूरत है, और ज़रूरत के मुताबिक कर्ज़ लिया जाए और वापस लौटाने की नीयत हो और वक्त पर चुकाने की कोशिश करे तो कर्ज़ बुरी बात नहीं है। वैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्ज़ से पनाह भी मांगी है, कर्ज़ से पनाह भी मांगी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं में ये दुआ मिलती है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल मअसमी वल मगरम। ए अल्लाह, कर्ज से तेरी पनाह में आता हूँ। ए अल्लाह, मिन ज़लअद्दैन वग़लबतिर रिजाल, मैं कर्ज के बोझ तले दब जाऊँ और लोग मुझ पर गालिब आ जाएँ, मुझसे जीत जाएँ, यानी मुझे जलील करने लगें, इस बात से मैं तेरी पनाह में आता हूँ। कौन सा कर्ज, कौन सा कर्ज? अरबी ज़ुबान में कर्ज़ के बारे में कहावत कही जाती है, अल-क़र्ज़ु मिक़राज़ुल मुहब्बा। कर्ज़ ये कैंची है, कैंची जो मोहब्बत को काट के रख देती है। कर्ज़ अगर इंसान किसी से कर्ज़ ले, अपने भाई से, एक बार दे देगा, दो बार दे देगा, तीन बार दे देगा, लेकिन वो अपने भाई की वो इज्जत नहीं कर पाएगा, वो एहतराम उसके दिल में बाकी नहीं देगा, क्योंकि कर्ज़ ये मोहब्बत को काटने वाला है, ख़त्म करने वाला। अगर इंसान कर्ज़ को अपनी आदत बना ले, शौक बना ले और काम चोर बन जाए, सुस्त और काहिल बन जाए, घर में बैठा रहे, कमाई ना करे, सिर्फ कर्ज़ से अपने ज़रूरियात पूरी करने का ज़रिया कर्ज़ को समझ ले, ये बुरी बात है। लेकिन मेरे भाइयों, कर्ज़ के ताल्लुक से, उधार के ताल्लुक से आज हमने इस्लामी तालीमात, कुरान करीम की सबसे लंबी आयत के अंदर जो उसूल और ज़ाब्ते दिए गए उनकी धज्जियाँ उड़ाई, जिसकी वजह से हमारे यहाँ उलझने पैदा हो गई। जितने भी इख्तलाफात आप देखें, नफ़रतें, अदावतें, दुश्मनियाँ और बातचीत बंद कर देना मुसलमानों के दरमियान किस वजह से होता है?
सिर्फ कर्ज और उधार की वजह से। कहने वाले कहते हैं, अगर किसी से दुश्मनी मोल लेनी हो उसको उधार दे दो, किसी से पीछा छुड़ाना हो, कोई तुम्हें बार बार परेशान कर रहा हो, तुमसे मिलने की कोशिश कर रहा हूँ और बार बार तुम्हारे पास आकर बैठ जाता हो, उसे कर्ज दे दो, पीछा छूट जाएगा, तुम्हारे पास आना छोड़ देगा। और तर्ज अमल हमारा यही है कर्ज के ताल्लुक से, मांगते वक्त तो एक लहजा एक मुंह और लौटाते वक्त दूसरा मुंह। कर्ज के ताल्लुक से मुसलमानों का तर्ज अमल इस कदर बुरा है कि दूसरे मजहब के लोग मजाक बनाते हैं। ये ऐसे इस्लाम के मानने वाले हैं, इनका धर्म ये तालीम देता है किसी का पैसा ले लो और उसको परेशान करके रख दो और मुसलमानों पर कोई भरोसा नहीं करता। क्यों? कर्ज के ताल्लुक से कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत के अंदर जो उसूल और जाब्ते बयान किए गए, आज हमने उसका पासो लियाज नहीं किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर, कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत, इस आयत के अंदर कर्ज और उधार का सबसे पहला जाब्ता और उसूल क्या बताया? इला अजलि मुसम्मा। ए लोगो, जब कर्ज का मामला करो, लेन देन का मामला करो, टाइम फिक्स होना चाहिए, वक्त मुकरर होना चाहिए। आज 24 अगस्त को जैद ने असलम को 2 लाख रुपए उधार दिए हैं 2 महीने के लिए, 1 महीने के लिए, टाइम फिक्स होना चाहिए। हमारे यहाँ देख लेंगे, अभी दे दो आप, क्या देख लेंगे भाई, जिंदगी मौत का कोई भरोसा है? आप बाद में लेकर कहीं भाग जाओ, भरोसा नहीं है क्या? टाइम फिक्स, मुझे जानते नहीं हो। पहला उसूल टाइम फिक्स कर लो, मियाद मुकरर होनी चाहिए। दूसरा उसूल और जाब्ता क्या है? फक्तुबू, उसको लिख लो, राइटिंग में ले लो, लिखित रूप में ले लो कि आज 24 अगस्त को जैद ने असलम को 2 लाख रुपए दिए हैं, आपके पास पर्ची में लिखे हुए होने चाहिए। क्या हिकमतें, अल्लाह का हुक्म ऐसे ही नहीं नाजिल होता है, अल्लाह के फैसले, अल्लाह के बनाए हुए उसूल और जाब्ते ऐसे ही नहीं होते हैं। आज हमने उनकी धज्जियां उड़ाई हैं जिसकी वजह से आज हमारी जिंदगी में उलझने आ गई हैं। तीसरा उसूल और जाब्ता, वस्तशहिदु शहीदैन मिन रिजालिकुम, 2 आदमियों को गवाह बना लो। यहां पर तो कर्ज देने वाला और कर्ज लेने वाला जब मामला करते हैं, शर्म के मारे, भाई क्यों गवाह बनाने की जरूरत है? मैं 10 साल से आपके यहां रह रहा हूं, आपका पड़ोसी हूं, बचपन से साथ खेले, जानते नहीं हूं मुझे? मेरे भाइयों, जानना अलग बात है, पहचानना अलग बात है, अल्लाह का हुक्म है और कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत, कौन अमल करता है इन चीज़ों पर, कौन इनको अमल में लाता है? और इंसान होता क्या है, जिसको अल्लाह ने पैसे दिए वो कर्ज देना ही छोड़ देता है, और जिसने पैसे लिए हैं वो कर्ज चुकाना ही छोड़ देता है, क्योंकि उसे पता है कि मैंने अकेले में लिए हैं। अब देखिए इन उसूल और जाब्तों पर अमल करने के फ़ायदे देखिए। सपोज़ कीजिए कि अगर देने वाले का इंतकाल हो गया, देने वाले का इंतकाल हो गया, जैद ने दिए थे असलम को 2 लाख रुपए, जैद का इंतकाल हो गया, अब असलम अंदर ही अंदर खुश हो रहा है, मेरे 2 लाख बच गए, ना तो कोई लिखा गया है ना कोई गवाह है। ऐसे मुसलमान हैं, इंतकाल हो गया देने वाले का, अब वो अंदर ही अंदर खुश हो रहा है, अब कौन है किसको पता? ऐसे ईमान वाले नहीं हैं कि जो लेने के बाद, हाँ भाई फला आदमी मर गया तो क्या हुआ, उसकी औलाद तो जिंदा है, उसके बीवी बच्चे हैं, और होता क्या है, अब बेचारे के पास कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं छोड़ के गया, और उसके बच्चे यतीम हो गए, उसकी बीवी बेवा होकर बाहर भीख मांग रहे। अभी वो 2 लाख रुपए होते आते तो भीख मांगने की नौबत नहीं आती ना, अब आदमी खुश होता है। लिखने का फायदे देखिए भाई, हो सकता है लेने वाला बाद में कहे कि मैंने तो 1 लाख लिए थे, तुम 2 लाख कैसे बोल रहे हो? देने वाला बोले कि आपने तो 2 लाख दिए थे। होता है ना, मकदार में इख्तलाफ हो जाता है, मकदार में होता है, और इस तरह से नफरतें बढ़ती। अगर लिखा हुआ होता पर्ची में, मरने वाला मर जाता, लेकिन घर पे कागज़ मिलता बच्चों को बीवी को, तो मुतालबा कर लिया था, भाई मेरे शोहर ने, मेरे बाप ने तुम्हें कर्ज दिया था, लौटा लो। या लिखा हुआ होता तो मकदार में कभी इख्तलाफ नहीं होता, अक्सर मुसलमानों में मकदार में इख्तलाफ हो जाता है कि भाई तुमने तो 1.5 लाख दिए थे और 2 लाख कैसे मांग रहे हो, तुम हरामी हो, दीनदार दिखते हो, लोगों के सामने नमाजी बने फिरते हो, और फालतू में 50,000 ज़्यादा मांग रहे हो। हुआ ना, उलझने पैदा हुई ना, क्यों? क्योंकि हमने कर्ज का वो मामला, उधार का मामला वैसे नहीं किया जैसे इस्लाम चाहता है, कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत चाहती है, उसका पैगाम है, उस तरह से हमने मामले को अदा नहीं किया। वस्तशहिदु शहीदैन मिन रिजालिकुम, हमारे पास गवाह नहीं है।
गवाह नहीं है। मेरे भाइयों, शर्म हया की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के रसूल ने भी कर्ज लिया है, लेकिन चुकाने की नीयत से। यहाँ पर तो लेते वक्त तो एक जुबान और एक चेहरा, और देते वक्त तुम्हारे पैसे खाकर भाग रहे हैं। तुम जानते नहीं हो, और खा जाएंगे क्या? लहजा बदल जाता है इंसान का, और बेचारे की चप्पलें और जूते घस जाते हैं पैसे मांगते मांगते। जो शख्स कर्ज लेता है और चुकाने की नीयत ना हो, अल्लाह की मदद नहीं आती, अल्लाह उसको बर्बाद करके रख देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अखذ اموال الناس يريد اداءها عد الله عنه। लोगों से माल लेता है नीयत चुकाने की है, अल्लाह असबाब बनाता है, वसाइल पैदा करता है, लेकिन जिसकी नीयत ही खाने की है तो अल्लाह की मदद उठा ली जाती है। कर्ज के मामले को लोगों ने बड़ा आसान समझा है। وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ। लोगों ने मामले को बड़ा आसान समझा है, अल्लाह के यहाँ मामला बड़ा संगीन है। कर्ज लेने वाला मर गया, बख्शिश होने वाली नहीं है। बाप ये समझता है कि मैं मर जाऊँगा, कोई बात नहीं, मेरी औलाद चुका देगी। कहाँ पड़ी है ऐसी दीनदार औलाद जो बाप प्रॉपर्टी छोड़कर जाए और बाप के मरने के बाद तलाश करे। ऐलान तो करते हैं जनाजे के वक्त, हाँ हमारे अब्बा का इंतकाल हो गया है। जनाजे की नमाज से पहले ऐलान करवाया जाता है औलाद की तरफ से, अगर मेरे बाप में कोई पैसा पाता है तो हमसे आकर मुतालबा कर ले, वहाँ सब लोगों के सामने दिखावे के लिए। और जैसे ही बेचारा जिसने कर्ज दिया है सोचता है, अभी तो शोक के दिन है, तीन दिन है, अभी तो लोगों की बैठक होगी, अभी एक महीना हुआ है, अभी तो गम हल्का नहीं हुआगा। अभी दो महीने बाद, तीन महीने बाद, चार महीने बाद जब मांगने जाता है तो उनके बात करने का अंदाज किसको पूछ कर दिए थे, क्यों दिए थे, कौन गवाह है तुम्हारा, हमने क्या ठेका लेकर रखा है, हमारा गम अभी हल्का नहीं हुआ तुम्हें अपने पैसे की, ऐसे कलिमात सुनने को मिलते। क्यों? क्योंकि हमारे पास कुछ है ही नहीं और हम परेशान होकर रह जाते हैं। नफ्सुल मुमिनी मुअल्लकतुन बिदैनिही। इंसान मर जाए, मरने के बाद जब तक उस पर जो कर्ज है चुकाया ना जाए उसका फैसला नहीं हो सकता, जन्नत में नहीं जा सकता। शहीद जो आदमी अल्लाह के रास्ते में शहीद होता है, उसके खून का एक कतरा भी ज़मीन पर गिरता है उससे पहले अल्लाह उसको माफ़ कर देता है, लेकिन अगर उसके ज़िम्मे भी कर्ज है तो उसकी माफ़ी नहीं होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मुहम्मद बिन जहश रज़ी अल्लाहु अन्हु रावी हदीस हैं बुखारी की रिवायत, कि हम लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे मस्जिद नबवी में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ निगाहें उठाई और अपने हाथ को अपनी पेशानी पर रखा और कहा, मादा नुज़िला मिन तशदीद, क्या ही संगीन मामला नाजिल हुआ है, संगीन वईद नाजिल हुई है। हम दहल गए, सहम गए, किसी की हिम्मत नहीं हुई कि कौन सा मामला नाजिल हुआ है। मोहम्मद बिन जहश कहते हैं, मैंने अगले दिन अल्लाह के रसूल से पूछा कि अल्लाह के रसूल, आपने कल एक ख़तरनाक मामले के नाजिल होने की धमकी दी थी हमें, अल्लाह के नबी कौन सा मामला नाजिल हुआ, कौन सा मामला नाजिल, ज़रा बताइए। तो आपने फरमाया, फवल्लदी नफ्सी बियदी, कसम उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लो अन्न रजुलन कुतिला फी सबीलिल्लाह सुम्मा उहिया सुम्मा कुतिला सुम्मा उहिया सुम्मा कुतिला व अलैहि दैनुन मा दखलल जन्ना हत्ता युक्ज़ा अन्हु दैनुहु, कि कोई आदमी अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिया जाए। बात सुनने में आसान लगती है शहीद होना, किसी का अल्लाह के रास्ते में किसी की जान चली जाना, सुनने में और पढ़ने में ये कलिमात आसान लगते हैं, जिसके साथ बीतती है उसे पता चलता है शहीद होना ये दिल गुर्दे का काम है। हर कोई तैयार नहीं होता अल्लाह के रास्ते में मरने के लिए। कोई आदमी अल्लाह के रास्ते में शहीद किया जाए, फिर उसको वापस ज़िंदा कर दिया जाए, फिर वापस शहीद हो और फिर वापस उसको शहीद कर दिया जाए, फिर ज़िंदा किया जाए, अल्लाह के रसूल ने कहा, तब भी वो जन्नत में नहीं जा सकता अगर उसके ज़िम्मे कर्ज है, वो मकरूज होकर मरा है और उसकी औलाद ने और उसके मिलने वालों ने उसका कर्ज नहीं चुकाया। मेरे भाइयों, कहने का मतलब ये है, कुरान मजीद की सबसे लंबी आयत सूरह बकरा आयत नंबर 282, उसमें इसी कर्ज का जिक्र है। कर्ज के उसूल और ज़ाब्ते बनाए गए हैं और प्रैक्टिकल लाइफ में, ग्राउंड लेवल में ये कर्ज और लेन देन का मामला हर मुसलमान से जुड़ा हुआ है। हर मुसलमान को इस आयत के अंदर जो पैगामात है उनको पढ़ने की ज़रूरत है, उनको अपनी औलाद को पढ़ाने की ज़रूरत है और अपनी अमली ज़िंदगी में नाफिज करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला मुझे और आपको कहने और सुनने से दर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हादा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम सैल मुस्लिमीन।
ऐसे ही फायदे मंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।